खड़े रोटी बनाओ। तलवार है, तलवार है, आराम से काटियो। तलवार मयन से निकल गया। क्या हो क्या मांस का है? आराम से कर। तो खुला ही रखा था पहले दिन, फाड़ दिया था। पहले बिल देखो सर कितना। 19,000 का है यार। 19,000। 19,000 EMI है उसका। EMI जरो। हाँ राइट राइट। 19,000 का EMI बना है। Redmi Note 12 Pro। मतलब ने खाली चिन्ह निशान लगाएगा वो पानी हटाए थे। अरे यार आती आती हवा फट जी तो What? Hold on, come on, what? एक मारे वन आर्डर। दो बार बोला जाता है, 2 बार मांगा। ये काटो सर, व्हाइट व्हाइट स्ट्रिप काटो। हाँ व्हाइट स्ट्रिप। राउंड दे भाई, डाल रहा हूं। वो भी काट रहा है ऐसे। हाँ ऐसा करने तो भाई, कहीं उड़ के नहीं जा रहा। लास्ट नहीं उड़ रहा। पटक दिए भाई। कैसे सावधानी से निकाल रहा हूँ ऐसे, बिस्तर तो कोई बच्चे को भी नहीं उठा सकता। चार्जर है। ऐसे कौन निकाल, चार्जर को बाहर निकालेगा। तो क्या हुआ, दिखाना ना फिर वीडियो। 15 मिनट में चार्ज होगा मोबाइल। 30,000 पानी में। इसमें और स्क्रीन गार्ड होगा सर, स्क्रीन गार्ड होगा उसमें। स्क्रीन बड़ा बैक कवर होगा सर। कवर नहीं दे रहा है, बैक कवर नहीं दे रहा है। फ्लिपकार्ट वो नहीं है, बस है, बस है। फ्लिपकार्ट नहीं है।